आज जब मैं घर में पड़े एक अजीब तरह के पुराने बक्से में देखता हूँ तो पता नहीं कैसे मैं दूसरी दुनिया के राजकुमारी के ऊपर जब वह स्नान कर रही तभी मैं उसके ऊपर गिरता हूँ। ये कितनी सॉफ्ट और क्यूट है। पतिदेव, आप यहाँ कहाँ से आ गए? इससे आगे मैं कुछ सोचता ही तभी मैं अपनी दुनिया में वापस चला आता। मेरी कमर टूट गई। मुझे ऐसा क्यों लगा कि मैं इस बक्सा में गया और दोबारा वापस आ गया और वहाँ एक राजकुमारी थी। उसने मुझे पति कहा था, चलो फोन भेजकर उसका फोटो मंगवाता हूँ। उसके बाद मेरे पति मुझे एक फोन भेजते हैं तो मैं उस फोन से अच्छे से 2-4 फोटो खींचकर वापस उसी बक्से में रखकर उसे वापस भेज देती हूँ। दासी, ये बात किसी को पता नहीं चलने चाहिए। मैंने महाराज को छोटे कपड़े पहनकर फोटो भेजी है। ठीक है महारानी। इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट देखना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।